देखो बच्चों, ये है पिकनिक बास्केट। इसे हिंदी में पिकनिक टोकरी कहते हैं। इसमें खाने का सामान रखा जाता है और इसे आसानी से उठाया जा सकता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है वाटर बॉटल। इसे हिंदी में पानी की बोतल कहते हैं। यह पानी को सुरक्षित रखती है और यात्रा में प्यास बुझाती है। ये पानी की बोतल है। अब ये देखो बच्चों, ये है पिकनिक मैट। इसे हिंदी में पिकनिक चटाई कहते हैं। इस पर आराम से बैठा जाता है और यह जमीन की गंदगी से बचाती है। ये पिकनिक चटाई है। हेलो बच्चों, ये देखो, ये है कूलर बॉक्स। इसे हिंदी में ठंडा डिब्बा कहते हैं। ये खाने को ठंडा रखता है ये ठंडा डिब्बा और बर्फ है। को देर तक सुरक्षित रखता है। मेरे लाल, अब ये देखो, ये है सैंडविच बॉक्स। इसे हिंदी में सैंडविच डिब्बा कहते हैं। इसमें खाना साफ रहता है। ये सैंडविच डिब्बा है और यह आसानी से बंद हो जाता है। देखो बच्चों, ये है पेपर प्लेट। इसे हिंदी में कागज की प्लेट कहते हैं। ये हल्की होती है और इस्तेमाल के बाद फेंकी जा सकती है। कागज की प्लेट है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है प्लास्टिक स्पून। इसे हिंदी में प्लास्टिक चम्मच कहते हैं। इससे खाना आसानी से खाया जाता है और ये टूटता नहीं है। ये प्लास्टिक चम्मच है। अब ये देखो बच्चों, ये है जूस बॉटल। इसे हिंदी में जूस की बोतल कहते हैं। ये इसमें जूस मीठा की पेय बोतल रखा है। जाता है और ये ढक्कन से बंद रहती है। हेलो बच्चों, ये देखो, ये है नैपकिन। इसे हिंदी में नैपकिन कहते हैं। इससे हाथ साफ किए जाते हैं और ये मुलायम होता है। ये नैपकिन्स है। मेरे लाल, अब ये देखो, ये है ट्रैश बैग। इसे हिंदी में कूड़ा बैग कहते हैं। इसमें कचरा रखा जाता है और जगह को साफ रखा जाता है। ये कूड़ा बैग है। देखो बच्चों, ये है अम्ब्रेला। इसे हिंदी में छाता कहते हैं। ये धूप से बचाता है और बारिश में भी काम आता है। ये छाता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है फोल्डिंग चेयर। इसे हिंदी में मोड़ने वाली कुर्सी कहते हैं। इस पर आराम से बैठा जाता है और इसे आसानी से मोड़ा जा सकता है। ये मोड़ने वाली कुर्सी है। अब ये देखो बच्चों, ये है थर्मस फ्लास्क। इसे हिंदी में थर्मस बोतल कहते हैं। ये पानी को गर्म रखती है और लंबे समय तक तापमान बनाए रखती है। ये थर्मस बॉटल है। हेलो बच्चों, ये देखो, ये है फ्रूट बॉक्स। इसे हिंदी में फल डिब्बा कहते हैं। इसमें फल सुरक्षित रहते हैं और यह ताजगी बनाए रखता ये है। फल डिब्बा है। मेरे लाल, अब ये देखो, ये है हैंड टॉवल। इसे हिंदी में हाथ तौलिया कहते हैं। इससे हाथ सुखाए जाते हैं और यह नरम कपड़े का बना होता है। ये हाथ तौलिया है। देखो बच्चों, ये है सनग्लासेस। इसे हिंदी में धूप का चश्मा कहते हैं। यह आंखों को तेज धूप से बचाता है धूप का और चश्मा पहनने में है। हल्का होता है। धूपमा है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है कैमरा। इसे हिंदी में कैमरा कहते हैं। इससे तस्वीरें ली जाती हैं और यादें सुरक्षित रहती हैं। कैमरा है। अब ये देखो बच्चों, ये है स्नैक पैकेट। इसे हिंदी में नाश्ता पैकेट कहते हैं। इसमें स्वादिष्ट चीजें ये होती हैं नाश्ता और इसे पैकेट है। आसानी से ले जाया जा सकता है। हेलो बच्चों, ये देखो, ये है पोर्टेबल फैन। इसे हिंदी में छोटा पंखा कहते हैं। यह ठंडी ये हवा छोटा देता पंखा है है। और बैटरी से चलता है। मेरे लाल, अब ये देखो, ये है फर्स्ट एड बॉक्स। इसे हिंदी में प्राथमिक उपचार डिब्बा कहते हैं। इसमें दवाइयाँ ये रखी प्राथमिक जाती उपचार हैं डिब्बा और है। चोट लगने पर मदद मिलती है।